पेप, मैं मानता हूं मैं परेशान हूं, सॉरी, मैं बहुत परेशान हूं, मैं सो नहीं पाता। टोनी, बंद हो जाओ। जरा मुझे सांस लेने दो। सुनो, मत जाओ पेपर। मैं नीचे सोने जा रही हूँ। खेलो अपने खिलौनों से। तुम सो जाती हो, मैं यहां आ जाता हूं, जो आता है वो करता हूं, इनसे खेलता हूं, लेकिन खतरा हर वक्त हमारे ऊपर मंडरा रहा है और मुझे उस एक चीज को बचाना है जिसके बिना मैं जी नहीं सकता, और वो तुम हो।